दिनांक 31 मार्च 2024 को प्रार्थी ने थाना बगीचा आकर रिपोर्ट दर्ज कराया था कि उसकी नाबालिग बच्ची को किसी अज्ञात व्यक्ति ने बहला फुसलाकर ले गया है। उक्त रिपोर्ट पर आईपीसी की धारा 363 कायम कर विवेचना की जा रही थी। विवेचना के दौरान पीड़िता की बरामदगी और कथन के अनुसार इसमें आईपीसी की धारा 376 और पॉक्सो की सुसंगत धाराओं को जोड़ा गया था और अग्रिम विवेचना की जा रही थी। आरोपी का लोकेशन मुंबई आने पर पुलिस टीम मुंबई रवाना हुई थी, जिस पर से पुलिस का दबाव पड़ने के कारण आरोपी के वापस आने पर कल दिनांक 27 दिसंबर को उसे गिरफ्तार किया गया है। आरोपी का नाम विकांत लकड़ा है, जिसे दिनांक 27 दिसंबर को गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड पर भेजा गया है।